अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय चैनल एम जुनैद खान स्टेनोग्राफ़र। पावर डिवीज़न में जो स्टेनोग्राफ़र का टेस्ट शेड्यूल था 19 दिसंबर 2021 को, अब वो रीशेड्यूल हो गया है 22 दिसंबर 2021 को। शॉर्ट हैंड एंड टाइपिंग टेस्ट, डियर एप्लीकेंट, योर शॉर्ट हैंड टाइपिंग टेस्ट ऑन December 19 21 is postponed and will now be held on December 22 2021 at 1 p.m. in IESCO head office G74 Islamabad. Please bring original CNIC pen and clipboard. Edmund Power Division। शॉर्ट हैंड पैरा इंशाल्लाह न्यूज़पेपर या 700 कॉमन वर्ड से आएगा, इसलिए आप लोग जो है ना न्यूज़पेपर और 700 कॉमन वर्ड से रेगुलर प्रैक्टिस करो। इसके अलावा फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी में जो टेस्ट हुआ था स्क्रीनिंग टेस्ट स्टेनोटाइपिस्ट के लिए, उसका भी रिज़ल्ट आ चुका है, वो भी आप लोग देख लें। शुक्रिया।